Raj, my name is Chetna. I did my master's in painting from College of Art, New Delhi. And in the year 2010, I got this opportunity to be a part of Kala Sakshi. And since then, I have been a constant part of Kala Sakshi. It'll be a decade now. My first experience, pehli baar interview hua, pehli baar jury ke aage gaye hum, pehli baar ek residency ka opportunity mila, aise workshop ka, jahan na keval hum kaam banane aa rahe hain, balki hamare liye bahut sare field se interesting artist aur bade bade acclaimed curators, galleries ko invite kara jata hai ki wo aake hamare saath interact kare. So this workshop, I feel it becomes like a stepping stone for any student who is a part of it, and it was a very big stepping stone in my life and in my career also. So I think there has been no looking back after Kala Sakshi, I can say this. And Kavita ma'am and Pavan sir kafi effort karte hai to make this a successful experience for all of us. So I think I owe a lot to Kala Sakshi and Kavita ji and Pavan sir. ऐसा नहीं लगता कि ये उभरते हुए कलाकारों को एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है अपनी कला जो है दिखाने का. बिल्कुल बिल्कुल, उनको एक उत्साह भी होता है. ऐसे बहुत कम प्लेटफॉर्म है शायद इंडिया में जो सिर्फ स्टूडेंट्स को अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं. ये हमारा एक क्या बोले, दिस इज़ आर स्पेशलिटी कला साक्षी का, ऐसे बोल सकते हैं कि हम सिर्फ जो अभी स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है, और उनके लिए बहुत कम. एज अ स्टूडेंट ऑल्सो आई फील कि हमें भी बहुत कम ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिली होंगी शायद, कि हम ऐसे प्लेटफॉर्म पे आएँ और इतने, इट्स अ बिग प्लेटफॉर्म देर अबाउट. अभी आज भी और हर साल काफ़ी इनके दोस्त और आर्टिस्ट और गैलरिस्ट आते हैं, जो यहाँ से हमारे आर्टिस्ट बहुत आगे जाते हैं. आई हैव ऑल्सो बीन हेल्प लाइक दिस. सो मेरे को ऐसे लगता है कि it's a unique experience that they have developed, and how they're encouraging students, it is very unique in its process. aisa nahi lagta ki is tarike ki organize jo workshop kiye ja rahe hain sarkari sansthaon ko bhi aage aana chahiye, taaki wo badhte hue kalakaron ko, bachchon ko jo hai kuch utsaah mile kuch karne ke liye, aur isme koi fund nahi lagta hai kahin se help li ja rahi hai apne level pe. bilkul bilkul, aaj se kyunki main 10 saal se inke sath judi hui hu, to mujhe thoda knowledge bhi hai ki kaise hamari working chalti hai. इतने साल शुरू से तो आई थिंक कविता जी और पवन सर अपने से ही कर रहे थे. अभी एक दो साल से हमें थोड़ी सी बाहर से फंडिंग मिली है, तो हमें काफ़ी अच्छा हुआ है हमारे लिए फंडिंग मिलके. बट आई कम्प्लीटली अग्री दैट वी नीड मोर इंस्टीट्यूशंस, मोर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस कमिंग फॉरवर्ड एंड सपोर्टिंग यंग स्टूडेंट्स, बिकॉज आर्ट एक ऐसा सब्जेक्ट है जो लोग सोचते हैं कि चलो कुछ नहीं करा, आर्ट कर लिया उसने. बिल्कुल, तो आई थिंक आर्ट को एक करियर एज अ वैलिड ऑप्शन वी हैव टू पुट इट फॉरवर्ड इन इंडिया एंड अक्रॉस द वर्ल्ड. आर आर्टिस्ट आर ब्रिलियंट, वी आर ऑल डूइंग गुड स्टाफ, वी नीड टू बी आउट देयर एंड मोर पीपल शुड कम फॉरवर्ड एंड सपोर्ट अस. कविता नायर इज अ अकॉम्प्लिश्ड आर्टिस्ट, शी इज डूइंग दिस वर्कशॉप इन द मेमोरी ऑफ हर डॉटर, एंड दिस इज अ वंडरफुल दैट शी इज डूइंग. शी इज एनकरेजिंग यंग आर्टिस्ट टू वर्क, to exhibit, to display, to expose their works, and she herself works, she does painting, but she does a lot of graphics, printmaking and all that, and she's doing every year. This is a wonderful thing, and we should all support her for her endeavor. And it's quietly done in Sanskriti Kendra, which is a beautiful center which OP Jain has set up. And a lot of these young artists coming from different parts of the country, showing their work and looking at each other's work. So that's also an incentive for young artists. Thank you. My name is Sanskar Verma. I am from Varanasi. Now I am in MFA first year student, वेस्ट बंगाल शांति निकेतन. सो ये वर्कशॉप में मेरा सिलेक्शन हुआ है कला साक्षी वर्कशॉप में. इसमें कविता जी द्वारा आयोजित ये वर्कशॉप 4 दिन का रहा. मेरे लिए बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा. यहाँ हमने बहुत सारा काम किया, जैसे मैंने ये वाला वर्क यहीं पे किया है. सो ये एक अच्छा माहौल और एक अच्छा एटमॉस्फेयर है स्टूडेंट के लिए, यंग आर्टिस्ट के लिए, जिससे वो बहुत कुछ सीख सकता है. और यहाँ मैंने भी बहुत कुछ सीखा और अलग अलग आर्टिस्टों से मिलने का मौका मिला, उनके जो विचार प्रस्तुत हुए उससे बहुत जानने का मौका मिला. सो ये बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा कला साक्षी के थ्रू.
तो मुझे लगता है कि आर्टिस्ट एज अ यंग आर्टिस्ट को ऐसा माहौल मिलना चाहिए. माई नेम इज़ निलीशा फर्ड. आई एम फ्रॉम JJ स्कूल ऑफ आर्ट एंड आई एम करेंटली परस्यूइंग माई डिग्री इन मास्टर्स इन पोर्ट्रेचर फ्रॉम JJ एंड आई वॉज सिलेक्टेड एज अ वर्कशॉप पार्टिसिपेंट फ्रॉम कला साक्षी मेमोरियल ट्रस्ट एंड आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर दिस अपॉर्चुनिटी दैट दे हैव प्रोवाइडेड हियर. इट्स अ ग्रेट प्लेटफॉर्म एंड संस्कृति केंद्र इज रियली ग्रेट फॉर आर्टिस्ट टू पार्ट cultivate their artistic thinking and it was a great experience to be a part of all this and I hope that many other government institutes as well provide a platform for students. 2009 se humne ye scholarship program shuru kiya. Ek din achanak laga ki jo youngsters hain wo peer pressure mein aake bahut hi galat galat steps utha lete hain. तो हमें लगा कि मैंने और पवन ने सोचा कि हमें इस सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहिए, शायद हमारा कोई इस ज़िंदगी में आने का कोई और ही मकसद है, तो उस मकसद को हमें खुद ही पूरा करना पड़ेगा. तो उस मकसद से हमने शुरू किया कि एक ऐसी मुहिम तैयार की जाए जहाँ पे यंग स्टूडेंट्स आएँ आर्ट के और आके एक साथ काम करें. दिल्ली से तो हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स, लेकिन इवन बड़ौदा, शांति निकेतन, कलकत्ता, हैदराबाद, इन सब जगहों से, गुलबर्गा, इन सब जगहों से बहुत स्टूडेंट्स आते हैं और अप्लाई करते हैं इस कला साक्षी आर्ट वर्कशॉप के लिए. और उसमें हम 5 अवार्ड्स देते हैं और 5-6 हम उनको कॉन्सोलेशन प्राइज की तरह उनको हम वर्कशॉप के लिए यहाँ बुलाते हैं. इस माहौल में आके 4 दिन का उनका जो माहौल मिलता है वो आपस में बहुत घुल मिल जाते हैं, तो एक अलग तरह की कला साक्षी की का परिवार तैयार हो रहा है बेसिकली. और कला साक्षी हमने साक्षी के गुजरने के बाद, साक्षी जो मेरी बेटी है उसके गुजरने के बाद हमने शुरू किया. और हमें लगता है कि यंग स्टूडेंट्स जो काम कर रहे हैं उनको एंड ऑफ द स्टूडेंट लाइफ अगर एक प्रोत्साहन मिल जाए, एक प्लेटफॉर्म मिल जाए, तो बहुत एक तरह से उनकी ज़िंदगी कहीं ना कहीं सुधर जाती है. तो उसी मकसद से हमने ये शुरू किया और आज के दिन, आज 9वां साल है, 10 साल हो गए कला साक्षी को शुरू हुए, लेकिन 9 साल हो गए कला साक्षी का वर्कशॉप होते हुए. और इसमें देखा है कि हर एक स्टूडेंट जिसने भी अप्लाई किया है आगे बढ़ा ही बढ़ा है, उसको कुछ ना कुछ प्लेटफॉर्म मिला है. कुछ हम क्यूरेटर्स को बुलाते हैं, आर्ट गैलरीज को बुलाते हैं, तो अपने आप सब लोग उनको कांटेक्ट करके लेकर आते हैं और यहाँ पे आके दे जस्ट लाइक टू एग्जिबिट एंड दे पिक अप द आर्टिस्ट फ्रॉम हियर. सो मुझे लगता है कहीं ना कुछ जिंदगी को ज़रूर टच कर रहे हैं, जिससे हमें बहुत सेटिस्फैक्शन होती है. किसी को INLAC स्कॉलरशिप मिल चुका है 3-4 को, किसी को नेशनल 4-5 को नेशनल अवार्ड मिल चुका, और HRD स्कॉलरशिप्स तो मिलती रहती हैं सबको. तो एक तरह से जो हमारे ज़िंदगी में एक नेगेटिव मोमेंट्स आए थे उनको हमने पॉजिटिविटी की तरह ले जा के कुछ करने की कोशिश की है, और वो हम कला साक्षी के माध्यम से कर रहे हैं. Long live Sakshi! Thank you.